इसको 3 बारे में को देखा था तो कल मैंने देखे पक्के में मैच को कितना है कितना 45 या धोनी शर्मा का 45 आया जबकि मेरा साथी इन्होंने तो हवा लग रहा है यार चांस भी दिखाता है साला लेकिन को बोले मैं मेरा देखिए दिखाता है जो उसको कितना दिमाग है शाम के 45 लाते हैं 42 लाता है रियलिटी है कितना भी तेज हो तुम लोग छाता यार छोड़ दो चुप डिप्रेशन में चले यार अच्छा आइडिया है रूम में नहीं रहेगा रूम में नहीं रहेगा ऐसा मतलब सेमेस्टर ज़्यादा लगा दे एक सेमेस्टर का छपवा है तुम लोग में भी छाप के दो हाँ तो तुम लोग ज़्यादा ही करते हो फोटो फेरी आएगा तो ये दोस्त नहीं है हम ज़्यादा क्या में ना कम आया सर मैसेज करा हमें ज़्यादा 22 है तो हमको लड़कियों लोग छाप है मेरा 32 है लड़कियाँ वाले ऐसी है गुण मेरा 9 नंबर आया अरे इतना नंबर हम मेरा कभी कभी आया लेकिन कॉलेज में आ रहा है इंसान लिखता है ना साला लड़की का छाप हुआ है सब आज जगह लड़की रख दिया ना अच्छा तुम्हारा नाम सिक्स है क्लास में वही दिन का आया जब कल छपा है आज तो तुम्हारा नाम सिक्स हाईएस्ट कितना तेरा क्लास का 45 हम लोग हाईएस्ट 49 49 हाईएस्ट 45 कितना ले आता तो ना अरे ये टाइम नहीं आ रहा था ना वो नहीं चलता फिर मान उड़ते के तो रोने लगे यार चलो ना लंच के बारे में आज कॉल करें जान बड़ी दौड़ कम खेल रहे मिलते हैं सानिया सोनी सानिया टॉपर है उसको बोले थे वो बोलता है रात में आते हैं दोनों मिलके ये भी है तीनों मिलके
तुम करेगा खाने में तुम करने जाना क्या दोनों मिल के क्या समझो अच्छा झंडा ना हथियार रखा है सबका काट लेगा हथियारों पहले क्या कर देंगे अपना हथियार तो सबको काट लेगा रात में कहते हैं मोबाइल खोल के दिया है अच्छा उठाएगा पर वही सामने में बोले खा लेंगे बस कुछ लेकिन वो पैंट छोटा पैंट पहना था अंदर पूरा दिया है ये बता वो जो दीदी है जो के साथ पहले दी थी मोटी गोरी जब होती आज जो है आई टी कौन सी ब्रांच के वही ब्रांच फर्स्ट ईयर यानी फर्स्ट ईयर के समझ बोलो खाना बघतो मैं शादी कराना है मैं क्लास रहा था हम तो चाह रहे थे कि सोनी शर्मा से शादी हो जाए तुम मर जाएगा देख हमारा सी आर है ना लव यू हमने ये क्या था तो उसका से लोग मैसेज करने लगे भाई ये प्यार है ये वो है इसको बर्बाद कर रहा है तो उसे शादी करा दे आप उसी से करवाएंगे तुम्हारा नेक्स्ट दिन कैसे हो जाएगा हम उसी से करवाएंगे उसी से भगवान को उसी से क्या रे अब सारा रोज प्रार्थना करेंगे उसी से तुम्हारा शादी रूम के बाहर दिख रहा है कौन सा टाइल मार एसिड मारा है एसिड डाल दिया आँख में घुस रहा है नाक का बाल चलते हैं हाँ ऐसा तो लगेगा मास्क पहनेंगे बोल देंगे अभी जी सबसे मत बहुत हमारे वाली उससे ज़्यादा खराब अच्छा ना घुसे जा रहा है ऊपर नहीं मारा ऊपर नहीं मिला है हाँ गाय ठुका लगा यार क्या चाहिए पीछे से ले लो साल्ट दो साल्ट मैं तो पता नहीं हुआ मार देगा तुम्हारा अच्छा मुझे बता ये खाना खाना हिम्मत सर का मजा आएगा हाँ डरता है रे खाना निकाल दो
बोल करता है रे हाँ? चल ना बे उठने दो ना उठने दो कितने गंदे सोच तेरा साला खाते क्या तीतों की तो लग रहा ये तो बताना ऐसा नहीं था इतना गंदा सोचे तेरा क्या दोस्त है ना अरे चुतिया क्या नाम है शिवम आगे लोग क्या है मार पूछ दिया हट कॉपी करेगा हम नहीं सुने थे सब कर कॉपी नहीं होगा वो होगा 97 तक गया 98 तक गया फिर अभी आएगा नहीं ये देख इधर रहा है और सुधर में सब क्या सही मैं भी क्लास जा रहा हूँ चला अभी तो रूम में जाएंगे देखा चोरी करोगे ठीक है ए रेडियो रे रूम में रेडियो है रेडियो लगे तो पकड़ दे मारे कैसे स्मेल ले रहा है तो समझ नहीं आ रहा है आपको हाँ भाई धुआं लग रहा है ठीक हो ना ऐसा चाल जी करने वाली मशीन ये लगा जल्दी गेट लगा दे अंदर आ जाएगा सब